दोस्तों, इस लड़की को ये खाना अच्छा नहीं लगता है, इसलिए ये इसे कूड़ेदान में फेंक कर चली जाती है, जिसके जाते ही एक दूसरी लड़की आकर उस खाने को कूड़ेदान में से निकालकर खाने लगती है। लेकिन तभी वो लड़की इसे देख लेती है और इसका मजाक उड़ाने लगती है। इसके बाद ये इस लड़की को बोलती है कि तुम पीछे क्या छुपा रही हो, और फिर तभी ये देखती है कि ये तो मेरा खाना है। जिसके बाद यहाँ एक लड़की आती है और इसे अपने साथ बाहर लेकर चली जाती है। इसके अगले दिन वही लड़की कुत्ते का झूठा खाना उस लड़की के पास लेकर जाती है और इसे खाने के लिए बोलती है, लेकिन ये खाने से मना कर देती है। फिर तभी इस लड़की की दोस्त आकर इस खाने को फेंक देती है, जिसके बाद ये लोग आपस में लड़ने लगते हैं। लड़ाई के अगले दिन जब ये लड़की क्लास में आती है तो इसकी दोस्त के साथ साथ एक और लड़की इसे अच्छा सा खाना देती है, जिसे देखकर ये बहुत खुश होती है।